हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो क्या हाल चाल आप सभी के। पिछले ब्लॉग में देखा होगा भाई सोना जा रहे हैं। आपको बता दे पहली भाई, पिछले ब्लॉग में देखा होगा आपने कि बस सोना जा रहे हैं। दिखाते चल कब आपको क्या कर रहे हैं सोना। क्यों रोहित की आँख माना धूल पड़ गई भाई, जो रेत उड़ का आ रहा है ना, मेरी फूट गई, रोहित की फूट गई। अंधे हो गए दोनों, दिखना कम होगा। सोने जाके मिलते भाई। देख लो कितनी ऊंची बिल्डिंग बन गई यहाँ है। सब तरह की है भाई। ये देख ले आई बेचारा सीधा सोना जाकर गए हो। ये दवाई की रोहित की दवाई की दुकान आ गई। रोहित दवाई की दुकान। लाइट भगवा दिया है दूसरा। लाइट कहाँ है? रास्ते में लाइट भगवा दी। ट्रैफिक हो रहा है ना, उसकी वजह से। फिर क्या कर रहा है तू वो लोग माँ को तू फेमस हो जाएगा, फेमस हो जाएगा। तू फेमस हो बात है। तेरी फैन फॉलोइंग बढ़ गई, बाहर मत जाइए, पब्लिक घेर लेगी तेरे से। पड़े रहना भाई लाइट भाग गई रे। मेरा रिज्यूम आधा रह गो, आधा बड़ा को आधा ही रह गो। मिट गो हो गया यार सारा। मैं हाथ भी टाइप करना फिर दोबारा तेरे में होएगा जरूर। लाइट मारी आगे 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 चालू हो जल्दी। अब चलो काम कर लेते फिर मिलते हैं बाहर जाकर। यहाँ पे कंप्यूटर यहाँ मतलब कर ले क्लास में थे ले। जल्दी अपनी बाइक उठा कर अभी एक सर्विस करवाएंगे, फिर चलेंगे बाज़ार में सामान लेना। ये देख लो बस अड्डो, सोना का बस अड्डो। तो भाई ये देख लो सड़कें, सोना की सड़कें। चलो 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 चलो। अब बहुत भीड़ रहेगा सोना में, हद से ज़्यादा भीड़ है। ये है बस अड्डे वाली गली, साइड में बस अड्डा आयो। ये बड़ी है पी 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 तो कहीं ना है, पी पी रात है छली ना है कहीं पर। अब जा रहे हैं भाई बाइक की सर्विस करवाने। बढ़िया हो जाएगी सर्विस करवाने, बाद में मस्त हो जाएगी। चलते हैं सर्विस करवाएंगे जब मिलेंगे आपको। ये है बिजली बोर्ड, सोना का बिजली बोर्ड। आम आती पर यहीं से ले चलेंगे हम थोड़े से ना, क्या रेट से पहुँच गया। बस थोड़ी सी दूर हो रहे होगा, 50 मीटर और। तो 40 रुपया किलो हो रहे हैं। 40 रुपये किलो कहाँ? कहाँ से पापा लेकर आ रहे हैं 150, वहाँ से बात से फोड़ के। चलो देखते हैं आज क्या रेट पे जा रहे हैं। अब सब्जी छोड़ के ना फल फ्रूट ही खाने शुरू कर दो। हाँ भीड़ तो लग रही इसके पास ना, भीड़ तो ना। चलो भाई पहुँच ग्रोवर अपना, हर बार यहीं कर रहा हूँ सर्विस में। पहुँच के बस सर्विस करवाएंगे यहीं। कैसा खड़ा हो तू? चलो देखते हैं ऑयल कैसे निकलेगा। कैसे निकलेगा ऑयल, कैसे निकलेगा? सही है यार भाई, मांग रही थी
सर्विस बढ़िया करी है ना। हाँ काल हो रो तू कर देते कम तो ना लगे ना है तो पूरा कम ना काल हो वो पर सर्विस कैडी मांग रही कम लगे हैं तेल कम लिखड़ा ना सर्विस लेट हो गया अब यार आगे तो 2000 भी करवाए रूम अब तो 2.5 पा मतलब पूरी 2.5 बना दी हुई कैडो काम हो गई तो चल कोई ना अब हो जाएगी फिट मेरी मेहरबानी फिट हो जाएगी मस्त हो जाएगी अब कति फिट एक नंबर क्या ना हुआ कोई ना सही है अभी ज़्यादा ना चले यार 2,500 ही चली हुई मैंने ना करवाई मेरी में सही ना लिखड़ोते 2,500 ही चली है नूर भी ना मैंने घनी चला दी मैं भाई 50 की स्पीड तक रखता ना 50 मोबेरो कितनी चला है तू मेरी गल रेस लगा हुआ है मेरे ताग आगे भगे है उड़ाई डोले तो सब बेटा आज सब इन ही कह रहे तेज भगाओ क्या कह रहे हैं भगावे बाइक की सर्विस करवा कर निकल ली है अपने अब जाएंगे बाजार में तो सामान लेंगे थोड़ा कुछ तो अपना वैसा है जो घर में घास वास उग रही है ना ख़राब उसकी दवाई है कुछ वैसी दवाई है खेत के मतलब की कैसे मजा आ रहा है कुछ फ़र्क पड़ो सर्विस से हाँ भाई फर्क पड़ा है जैसे खानों मिल गो ना अब यार ना बढ़िया ये कि वो होगी मसाज करवा दी अब जाके तो बस चल रहे हैं भाई अंदर जाके अब अंदर जाके सामान लेंगे यार फिर मिलते सामान लेंगे गाड़ी के नंबर दे 004 बेटे VIP नंबर ना है 004 है भाई हाँ अरे निकाल भाई हवा ले रहे हैं जब तक खड़ा होता तब हम चलने लगे यार चलो तो भाई चलते हैं लेते हैं सामान थोड़ा आम देखेंगे ढंग के मिले तो कहीं हरे हरे आ रहे हैं बना ये बे वाले आम है बोल रही ना दशहरी तो है ना ऐसे ही रहे ये आम पर मीठे है अंदर पे चलो तो भाई सामान लेते हैं सामान लेकर ला के जब मिलेंगे फिर आपको सामान लेके इधर हो कुछ बैग में भरो है सामान लेके चल दिया मैंने घर की ओर पहले चलेंगे ढूंढने ला मोनी के दौरे वहाँ तक लैपटॉप उठाना और कुछ सामान उठाना वो उठा के सीधे घर की तरफ रवाना है ना ये है सरकारी हॉस्पिटल में इसमें कई रास्ते बंद हो दे लो यहाँ इस तरफ पर्ची कट है यहाँ पे और इस तरफ ये सारा हॉस्पिटल है ये जी सुहा लगवाना आया हो एक बार तन काटे तू भी आया लगो ना तू लेकर आए हो जब मैं बिहार चलो गए हो चल दिए अब चल कर मोनी द्वारा मिलेंगे वैसे वो वीडियो बनवाना पर उसकी क्लिप काट दूँगा छोटी सी तो चलो वहीं जाके मिलेंगे अब हैं हॉस्पिटल सिलेंडर भरे हैं ऑक्सीजन सिलेंडर यहाँ और बन रो लगे वाह तरक्की पे है ये खड़ा भाई यहाँ कुश्ती उस्ती करें बड़ा ये हनुमान जी की मूर्ति ये बजरंग बली चलो भाई वहीं जाके मिलेंगे अब गर्मी मान लो ठीक हो भाई फोन ने इससे आगे किधर है गर्मी लगे हमें गर्मी लगे गर्मी लगी है तो हाँ जी घर पहुँच चुका हूँ और भाई सोना वोने तो काम कुम कर आ गया अपना सामान लेकर ये इधर पंखड़ी भी ले आया हूँ कूलर में लगाएंगे अब ये चना है इनकी बूझ लो मैं ये करना हूँ इनको पीसने ना पीसने मम्मी वहाँ लग रही है जाकर बूझ हूँ एक बार लग रही पीसना कर रही है चून पीस रही है ये करना है इनको भाई मौसम देख लो मौसम कैसा हो रहा है ना मस्त मौसम आज लाइट है कि दिन की तो दिन में आ रही है वैसे ला रखो
पेड़ वेड़ भर दिए बापू ना सारे मस्त मजा में खत्म। देख क्या, चलो थोड़ा सा काम करता हूँ मैं। लग रही मम्मी वहाँ, ओ लग रही। मैं मटका उठ के धर दूँ अंदर और फिर करते हैं आराम। अब मिलूँगा मैं सीधा आपको शाम को, क्योंकि शाम को जाना है एक शादी में, गांव में ही है, तो शादी में चलेंगे हम। आप दिखाएंगे क्या कुछ माहौल है। आज सारे खपटर मिलेंगे, तीसरा भी मिलेगा, दूसरा एक तो मिल लिया आज, सामने दूसरा भी आएगा, वो उससे मिलाएंगे। तो इसको करता हूँ अभी अंदर और फिर गया। मेरा ना मेरा ना वाटर प्रूफ ना मेरा। तेरा कौन सा 11 है। टूट रहा बैक पर टूट रहा मेरा ब्रांड के भाई कोई रिस्क ना ले। तो हाँ जी भाई, शाम हो चुकी है, 8 बज रहे हैं। अब चलती हैं तैयार व्यार होकर गांव में। अपने गांव में टेंट लग रहा है जीवन। मम्मी यार तैयार हो रही है, कोई 5-1 मिनट और लगेगी। बस मैं बाइक मोड़ लूँ अब और चलते हैं। चल के मिलवाते हैं। मोनी भी आ रहा हुआ है, रोहित भी आएंगे, ना पता आए ना आए, भी फ़ोन ना आए मेरे पास, पर वो आएंगे अभी। तो जाकर रोहित सर से मिलवाएंगे। मोनी खड़ो वहीं वाटिका में मिलवाएंगे मोनी से भी। और ये देख लो मेरे साथ साथ घूम रहा हूँ, तो वहीं चल के मिलते हैं आपसे। ओए लोगों बाइक तो कर ली मैंने स्टार्ट अपनी, ये देख लो। अब वो लिकड़ का जाएंगे जब मैं चल दूँगा। अब नू ना पता कब तक आवे लिकड़ का। अंदर तैयार हो रही है, ये देख लो कैसे कर। बाबू आ जाओ। तो भाई आ जाओ तो चलते हैं। टेंट में पहुंच गए हैं। मेरा लिकड़ के ना देवा करते टेंट में। शर्म आवा आगे ना बनाऊं, यहीं तो देख लो जितना देख रहा हूँ। लो जिम रो है।